सो हे गाइस, कैसे हो तुम सभी लोग वेलकम हो गया मेरे न्यू वीडियो के अंदर। और आज हम लोग खेलने वाले हैं पोकी गेम, वो भी मेरे लैपटॉप के अंदर। और अभी यार ये तो हमें बता रहा है कि कैसे करना है। अरे भाई हमें आता है। एरो से करना है, एरो से करो, WASD से करना है, उससे करो। और फटाफट से यहाँ पे पैसे लगाते हैं, थोड़े बहुत हमें मिले हैं पैसे। और यहाँ पे हमें कुछ बनाना है, इनको यहाँ पे रखना है। ये हमारा मॉल है। और अगर तुम लोगों को इसकी बाकी पार्ट्स चाहिए तो फटाफट से कमेंट में जाके बता दो। और जो जो कमेंट में जाके ओपी लिखेगा उसको मिलेगा भाई शाउट आउट अगली वीडियो में। और ये देख सकते हो मेरी रिकॉर्डिंग है ये। और उम्मीद करता हूँ आज तुम लोगों को अच्छी आ रही हो। ये देखो, ये दिखती है रिकॉर्डिंग। तो भाई अभी चलते हैं। अब हमें बिल देना है, लेकिन भाई अभी खड़े रहो। अभी ना इस स्टॉल को हम फुल कर देते हैं, जिसके बाद जो है ना फिर वो जब बंदे आएंगे ना तो वो खाली नहीं हो जाएगा, फिर उनको वेट नहीं करना पड़ेगा, जल्दी जल्दी से हो जाएगा। और यार अभी हमारे पास पैसे नहीं है, वरना हम एक और जो है ना वहाँ का जो है ना ट्री उगा लेते। वैसे पहली दफ़ा देखा है कि इतनी जल्दी केले उग रहे हो, अजीब ही बात है यार। और उम्मीद करता हूँ तुम लोगों को आवाज़ मेरी अच्छी आ रही होगी। चलो, जितने हमारे हाथ में होंगे ना उतने हम रख लेते हैं अपने हाथ में। फिर जैसे ही बंदे आएंगे ना वो जैसे जैसे उठाएंगे हम फ़ौरन डाल देंगे। और ये क्या है, क्लिक करने का बोल रहा है, क्लिक करके देखते हैं यार। चलो, फ्री है क्या है ये, हटाते हैं अब इसको। अरे भाई हमें आता है खेलना। टोपी टोपी दे रहा है, फ्री फ्री क्लिक। अरे क्लिक नहीं हो रहा। अच्छा यहाँ से होगा, नीचे से। अब हुआ है सर। और ये क्या है, द ट्यूटोरियल इज कम्प्लीटेड। चलो भाई, ट्यूटोरियल हमें क्या चाहिए होगा। ओए, पहले 3 पे आता था मैक्स, अब 4 उठा रहा है एक साथ। ये यहाँ पे भी हैं। अभी हम बहुत सी जो है ना इस गेम में चीज़ें बनाएंगे। और अगर तुम लोगों को इस गेम के बाकी पार्ट्स भी चाहिए ना तो फटाफट से कमेंट करके बता देना यार। ये देखो मेरी रिकॉर्डिंग चल रही है यार, थोड़ी थोड़ी देर बाद चेक करना पड़ता है। अगर तुम में से किसी का भी चैनल होगा तो तुम लोगों को तो पता ही होगा यार कितने मसले होते हैं इन चीज़ों में। और अभी फटाफट से ये ले लेते हैं, फटाफट से इसको भरते हैं। और शाउट आउट उसको भी मिलेगा जो ओपी लिखेगा कमेंट्स में लाइक करके शेयर करके, ठीक है ना। और अगर किसी ने भी बंदे ने ये गेस कर लिया कि मैं किस ऐप के अंदर ये मंकी मार्ट गेम खेल रहा हूँ तो उसको स्पेशल शाउट आउट मिलेगा। वो होगा शाउट आउट टॉप पे आएगा उसका नाम, ठीक है ना। और जो भी बंदे ने कमेंट करे ना सबसे पहले, और अगर तुम लोगों को भी शाउट आउट चाहिए ना लेकिन तुम लोगों को नाम नहीं पता, तो अगर किसी ने नाम कमेंट में किया हुआ हो ना तो बस तुम लोगों को जाके नीचे कमेंट में उसको बोल देना है भाई एक बर्गर खिला दो। बस इतना बोलोगे तुम लोगों को भी शाउट आउट मिल जाएगा। और यार हो सकता है मैं सब लोगों को ना ले पाऊँ शाउट आउट में, तो भाई जो भी है जो आ जाएंगे वो आ जाएंगे। अगर जो जिनको नहीं लिया वो उनको अगली वीडियो में ले लेंगे। भाई सबसे पहले कमेंट करना होगा इसलिए तुम लोगों को ना। और देखते हैं किस किस को इस ऐप का नाम पता है। और अभी यहाँ पे हमें पैसे लगाने हैं इधर 90 रुपीज़। पैसे लगा दो, 60 रुपये हो गए मेरे पास। 160 नहीं है, 60 है बाबा। 30 रुपये और चाहिए, 50 रुपये दे रहे हैं भाई। हम ना अपनी मेहनत से कमाएंगे। और इसका पार्ट 2 भी बहुत जल्द आ जाएगा। हो सकता है मैं कल बना दूँ इसका पार्ट 2, तो मज़ा भी आएगा बहुत। अगर तुम लोगों को मज़ा आ रहा है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब तो कर ही दो यार, जल्दी से यार। जल्दी जल्दी करते हैं, फटाफट से बिल दो यार। यहाँ पे वर्कर रखने का नहीं है क्या? तुम लोग कमेंट में बताना यार, यहाँ पे वर्कर रख सकते हैं क्या हम? तो ऐसे ओ म्यू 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 म्यू, थोड़ी सी ओवर एक्टिंग भी करनी पड़ती है रे बाबा। जल्दी से ये ले लेते हैं, यहाँ पे डालते हैं और फटाफट से करते हैं। यार मैं तुम लोगों से मिलता हूँ थोड़ी देर, ज़रा मैं मेहनत कर लूँ फिर मिलता हूँ यार। अभी मैंने काफ़ी मेहनत तो कर ली है, मैंने ये भी कर लिया है। और यार अभी मैंने जैसे ये अनलॉक करा ना तो यार यहाँ पे थोड़िया ये भुट्टे मांग रही है, इसको खिला के चेक करते। अरे भाई पैसा दे दिया। ओए ओए ओए, और पैसे दे दिया, ओए भाग गए। अभी यार ये तो सही है यार, यहाँ पे भी पैसे लगाते हैं यार। एक ही गाड़ी में एक ही भुट्टा हो रहा है क्या? जो भी लेगा ज़रूर या तो उसका पॉपकॉर्न बनाएगा या फिर मकई बना के खाएगा। उसको कच्चा तो कौन खाता है, कच्चा कौन कौन खाता है, भुट्टा कच्चा कौन खाता है? कमेंट में बताओ कौन कौन कच्चा भुट्टा खाता है। कौन खाता है? दया कोई तो है जो कच्चा भुट्टा खाता है रे बाबा। अब हम क्या करें? ये क्या हो गया यार, गेम हैंग हो गया यार मेरा।
ओ भाई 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 भाई, गेम हैंग हो गया था अभी तो यार। गेम हैंग हुआ है या फिर मुझे ऐसा लगा कि हैंग हुआ है। मेरी स्क्रीन तो हैंग हो गई, लेकिन तुम लोग बताना कमेंट में यार, फटाफट से यार। लोग भी बोलेंगे कितना ओवर एक्टिंग करता है ये। और जल्दी जल्दी यार, तुम लोग सपोर्ट नहीं कर रहे आजकल। फटाफट से सपोर्ट करो ताकि हमारे 2 के सब्सक्राइबर हो जाए यार। 1.9 के पे अटक गए हैं। तुम लोग सपोर्ट ही नहीं कर रहे यार। अब जल्दी जल्दी सपोर्ट करिए, 2 के सब्सक्राइबर करवाओ, फिर उस पर हम केक भी कट करेंगे, उसकी वीडियो में भी चैनल पर डालूंगा। ये बहुत मजे बहुत मजे बहुत मजे बहुत मजे। अरे यार, वीडियो आगे नहीं बढ़ रही यार। तुम लोगों को लगता है कि वीडियो बनाना काफ़ी आसान है, लेकिन जिसका चैनल है ना, वो मुझे बताए और उसको ही पता होगा कि ना वीडियो बनती किस तरह है। क्योंकि वीडियो बनाना बहुत मुश्किल होता है, उसके लिए ना बहुत चीज़ें करनी होती हैं। एडिटिंग नहीं आनी चाहिए यार, लेकिन मुझे तो नहीं आती। वे वॉइस ओवर कर रहा हूँ, लेकिन ये तो अब मैं क्या करूँ। ओ भाई, ऐड आ गया। ओए ओए, ऐड नहीं देखना हमको। ओ, ऐड नहीं देखना, ऐड स्किप करो भाई। फटाफट से यार, ऐड आया थे बिला फजूल में दिमाग खराब करने। किस किस के साथ ऐसा होता है? गेम खेल रहा होता है, ऑनलाइन होता है ना, तो फिर मसला ये होता है कि ऐड बंद नहीं कर सकते वरना गेम नहीं चलेगा। तो भाई, किस किस के साथ होता है ये सब कुछ? फटाफट से कमेंट में बताओ यार, किस किस के साथ ऐसा होता है कि गेम के बीच में ऐड हो जाता है, सारा मज़ा ख़राब हो जाता है। चलो यार, हाँ ना, कुछ तो यार। अगर तुम लोगों को मेरी आवाज़ डबल डबल आ रही हो तो यार थोड़ी देर के लिए सॉरी सॉरी। मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, वॉइस ओवर में मसले हो रहे हैं यार। ये मेरा पता नहीं गेम हैंग हो रहा है या फिर मुझे ऐसा दिख रहा है वीडियो बनाते वक्त। तुम लोग बताना। ओ भाई, यहाँ पे वर्कर का हो गया ऑप्शन यार। जल्दी से 300 रुपये नहीं, 170 रुपये जमा कर ले। 170 रुपये जमा करते हैं और फटाफट से अपने लिए वर्कर बुलाते हैं यार। मज़ा तो आएगा बहुत ज़्यादा। जब एक वर्कर आ जाएगा ना, सैलरी तो नहीं देनी पड़ेगी इसको, और सैलरी देनी पड़ी तो फिर तो मसला हो जाएगा रे बाबा। ओवर एक्टिंग कर रहा हूँ मैं। अरे यार, मैं ओवर एक्टिंग ही कर रहा हूँ। जल्दी से यहाँ पे 10 रुपये 20 रुपये थे मेरे पास, मैंने वो लगा दिए यार। इस गेम में ना हम ज़्यादा एड्स नहीं देखेंगे ना, क्योंकि फिर ऐड देखेंगे तो फिर मज़ा नहीं आता ना। ऐड देख के पैसे पैसे आ जाते हैं। और तुम लोगों में से किस किस ने इस गेम में कितना अपग्रेड किया हुआ है, फटाफट से बताना कमेंट में मुझे। और यार, लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। ओवर एक्टिंग कर रहा हूँ मैं। ला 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 ना ना ना, मन कन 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 कन। जल्दी से यार, ये सब लेते हैं और रखते हैं यार। इसी के साथ ऐसा होता है कि वो जब मोबाइल में गेम खेल रहा होता है, इतना हैंग करता है गेम। मेरे साथ तो बहुत होता है। जब भी मैं मोबाइल में गेम खेलता हूँ ना, इतना हैंग करता है, इतना हैंग करता है, इतना हैंग करता है, दिल करता है सब कुछ फाड़ दो यार। यार जल्दी से, ये बंदे ने पैसे दे दिए। ओए, इनके पास चॉपर कहाँ से फिर ऐड आ गया। वे भाई, क्या करें इस ऐड का। हाँ, ये जो इसके पास लोहे की डंडी है ना, इसी को खींच के ना इसी के अंदर मार दो। स्किप करो, स्किप ही नहीं हो रहा। स्किप करो, हाँ हो गया यार। 110 रुपये हैं और ये मेरे पास चल क्यों नहीं रहा? अच्छा हाँ, माउस एक बार क्लिक करना पड़ता है तब जाके ये चलता है। अब पैसे लगा देते हैं फटाफट से। एम्प्लॉय कहाँ है? हेलो एम्प्लॉय, कहाँ गया? आ गया आ गया आ गया यार। देखते हैं क्या काम करता है ये। अरे यार, मेरी या तो स्क्रीन हैंग हो रही है तो क्या हो रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा। तुम लोग बताना, तुम लोगों को वीडियो सही दिख रही है या फिर नहीं। और इसका पार्ट 2 भी बहुत जल्द आ जाएगा यार। तो क्या हो रहा है? जल्दी से इस वर्कर का काम भी चेक करते हैं, ये क्या करता क्या है ये वर्कर। यार, मेरा गेम बड़ा हैंग कर रहा है यार। क्या मसला हो रहा है इसके साथ, मुझे समझ में नहीं आ रहा। एक बार मैं चेक भी करूँगा इस वीडियो को ना, एक्सपोर्ट करके देखते हैं यार। जल्दी से यार, ये डबल डबल आवाज़ क्यों आ रही है मेरी? तुम लोगों को समझ आ रहा है अगर कुछ तो बताना। बाकी आवाज़ आ रही हो बैकग्राउंड में तो उसके लिए यार सॉरी प्लीज, सॉरी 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 यार। हमारा वर्कर भी देखो काम कर रहा है, काम का बंदा है। बस सैलरी तो नहीं देनी पड़ेगी इसको। अगर सैलरी इसको दे देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा? 10 रुपये सैलरी दे देंगे, चलो क्या याद रखेगा बेचारा। और
फटाफट से जो है ना अपने पैसे बटोरते हैं। पैसे निकालो, पैसा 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 निकालो, पैसा निकालो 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 निकालो। ओए टोकरी लेके आया ये तो। ओए मेरी टोकरी ये रख देना वापस, और बंदों की नहीं। ओ चुड़िया आ गई, चुड़िया आ गई यार, चुड़िया आ गई। मजे आएंगे अब तो, मजे आएंगे अब तो, बहुत मजे आएंगे। चुड़िया आ गई अब तो। अब क्या हुआ, अब मजा आएगा यार, अब मजा आएगा। और अभी यार आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।